तो गाइज आज रात में अपने घर पर बिल्कुल अकेला था क्योंकि मम्मी पापा बाहर गए हुए हैं। तो मैं अपनी गर्लफ्रेंड को कॉल करके अपने घर बुला लेता हूँ और वो थोड़ी देर में घर के बाहर आ जाती है। फिर हम दोनों बाइक से बाहर घूमने जाने लगते हैं और घूमते घूमते हम लोग घर से काफी दूर एक नदी के पास आ जाते हैं। और तभी मुझे नदी के अंदर कुछ दिखता है तो मैं अपनी बाइक को वहीं खड़ा करके नदी के अंदर जाने लगता हूँ। और गाइज मैं क्या देखता हूँ, ये तो एक महंगी सुपर कार है। फिर मैं इसे बाहर लेकर आता हूँ और मैं अपनी ईमानदारी दिखाते हुए इसे पुलिस स्टेशन में देने की सोचता हूँ और अपनी गर्लफ्रेंड को बिठाकर सीधा पुलिस स्टेशन जाने लगता हूँ। और थोड़ी देर में मैं वहाँ पहुँच जाता हूँ और कार को वहीं खड़ा करके मैं और मेरी गर्लफ्रेंड अपने घर आ जाते हैं। और अगली सुबह मुझे पुलिस स्टेशन से कार के मालिक का फोन आता है और वो मुझसे ये कहता है, तुमने मुझे मेरी कार लौटाई, इसके बदले सारे बंदे तुम्हारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब